वेलकम इन आर के शॉर्ट हैंड। और आज की ये वीडियो है हमारी टाइपिंग से रिलेटेड। तो यहाँ पर हम एक वेबसाइट के बारे में यहाँ पर हम देखेंगे कि जहाँ पर आप अपनी टाइपिंग की स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं और एक्यूरेसी, और साथ ही साथ ऑनलाइन टेस्ट भी दे सकते हैं। और आप जो भी ऑनलाइन टेस्ट देंगे आपको उसका ऑनलाइन इस वेबसाइट के थ्रू सर्टिफिकेट भी मिलता है। तो चलिए सबसे पहले हम जाते हैं उस वेबसाइट पर। इस वेबसाइट का नाम है रैटे टाइप। यहाँ पर हम डायरेक्ट सर्च कर लेंगे तो इस वेबसाइट को आपको फेसबुक के साथ आप लिंक कर सकते हैं और ईमेल आईडी के साथ भी। इस तरह से यहाँ पर हमें इसमें ऑनलाइन इसके सर्टिफिकेट्स देखने मिलते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे तो सिल्वर जो है आपका 40 वीपीएम की स्पीड के साथ 40 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड से अगर आप टाइपिंग टेस्ट यहाँ पर देंगे और एक्यूरेसी होंगी आपकी 96% या उससे अबव, तो यहाँ पर आपको सिल्वर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। इसी तरह से गोल्ड सर्टिफिकेट के लिए आपको चाहिए 50 वर्ड्स पर मिनट। यहाँ पर एक्यूरेसी होंगी आपकी 98.7 या उससे अबव। और यहाँ पर हम देखेंगे प्लैटिनियम की, तो प्लैटिनियम सर्टिफिकेट लेने के लिए आपको 70 वर्ड्स पर मिनट और यहाँ पर एक्यूरेसी है आपकी 99.5% या 100%। तो आपको यहाँ पर प्लैटिनियम, यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट ऑनलाइन मिल जाएगा आपके नाम के साथ। जिस भी तरह से आपने फेसबुक से लिंक किया होगा तो वो नेम से आपको यहाँ पर मिल जाएगा वो। तो चलिए सबसे पहले हम इस वेबसाइट की डिज़ाइन के बारे में देखते हैं और साथ ही साथ देखते हैं कि यहाँ पर हम किस तरह से हमारी टाइपिंग स्पीड एंड एक्यूरेसी को किस तरह से इम्प्रूव करेंगे और यहाँ पर हम अच्छे से टाइपिंग टेस्ट दे सकेंगे। तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर आगे चल के इसकी। तो यहाँ पर ये मेरे फेसबुक से लिंक है। तो सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पर मेरी प्रोफाइल इसमें जो भी है। तो यहाँ पर इस तरह से टाइपिंग टेस्ट आपने जो दी है उस बारे में बताएंगे एक्यूरेसी। और इसी तरह से मेरी 50 वर्ड्स पर मिनट का मैंने टाइपिंग टेस्ट दिया है हाईएस्ट इसमें। और इसके लेसन्स होते हैं यहाँ पर, अब देखेंगे हम तो 15-16 लेसन्स है। उसकी एक्सरसाइजेस है जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है, जिसमें आपकी इस तरह से प्रैक्टिस होगी कि आपके एक्यूरेसी के साथ साथ स्पीड भी बढ़ जाएंगी। और इसी वेबसाइट में लिखा गया है कि अगर आपके इसके लेसन्स अगर कंप्लीट करते हैं जितने भी दिए गए हैं 15-16, तो आपकी टाइपिंग स्पीड 20% इम्प्रूव हो जाएंगी। तो सबसे पहले यहाँ पर एक बार हम इस सर्टिफिकेट को मेरे जो मिला है उसे ओपन करते हैं, जूम करके देखेंगे। जो कि मैंने 12 अगस्त 2020 को टाइपिंग टेस्ट ऐसे ही दिया था। तो उसमें ये मेरी को समझो इशू हुआ था सर्टिफिकेट। अगर आप टाइपिंग टेस्ट देते हैं, स्पीड आपकी रहती है 40, 50, 70 जो भी एक्यूरेसी रहेंगी आपकी, तो वो आपको ऑटोमेटिक मेंशन हो ऑटोमेटिक आपको मिल जाएगा वो सर्टिफिकेट। उसके लिए अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं। और यहाँ पर जो दिया जाता है सर्टिफिकेट के नीचे, तो यहाँ से उसे आप वेरीफाई भी कर सकते हैं। आप किसी को भेजेंगे तो वो भी वेरीफाई कर सकता है। और अगर आप किसी को भेजना चाहते हैं तो यहाँ प्रिंट में से आप उसको सेव कर सकते हैं, या रिज़ल्ट इम्प्रूव करने के लिए आप यहाँ पर और प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम जाएंगे सबसे पहले टाइपिंग टूर में। तो यहाँ पर हम देखेंगे किस तरह से इसके लेसन्स हैं जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। तो हम यहाँ पर फर्स्ट एक्सरसाइज चेक करेंगे इसकी। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं इसके एक्सरसाइज पर यहाँ पर हम देखेंगे पहले कि यहाँ पर आप जो देख रहे हैं इस कॉर्नर पे, यहाँ पर गेम मोड भी कर सकते हैं हम। गेम मोड ऑन करेंगे इसका हम, तो इस तरह से आएगा। यहाँ पर पहले सेटिंग में चलते हैं हम। सेटिंग में हम यहाँ पर लेसन देखेंगे तो 15 है। फर्स्ट लेसन पे हम आएंगे। यहाँ पर होम रो पोजीशन, ये बहुत ज़्यादा वो करता है समझो, जल्दी से यहाँ से हट जाता है। फर्स्ट हमारा क्या है, होम रो पोजीशन। एंड यहाँ पर जो प्रैक्टिस के लिए दिया गया एक्सरसाइज J and K,
इसी तरह से सारी की सारी एक्सरसाइज दी गई है इसमें बहुत सारी, और सभी अल्फ़ाबेट्स, सिंबल्स, नंबर्स यहाँ पर आपके कवर हो जाएंगे, जिसकी वजह से आपकी टाइपिंग में है ना 4 चांद लग जाएंगे। आप 20% से ज़्यादा परसेंट आपकी इम्प्रूवमेंट आ जाएंगी स्पीड में, एक्यूरेसी में। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे कि ये इस टेस्ट को, यहाँ पर हमने गेम मोड ऑन किया हुआ है। एक एक्सरसाइज ये छोटी सी हम लेंगे। यहाँ पर अगर आप मिस्टेक करते हैं तो ये रेड कलर का हो जाएगा इस तरह से, और राइट रहा तो येलो ही रहेगा, आगे बढ़ता रहेगा। फिर यहाँ पर आता है आपका रिजल्ट इस तरह से। अब क्या हो गया, टाइपिंग पॉज, जिस तरह से टाइप पॉज यहाँ पर बता दिया हमने, 3 मिस्टेक्स इसमें कर चुके हैं हम, और हमारी जो स्पीड थी इस एक्सरसाइज को करने की 30 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से थी। तो यहाँ पर हमें यहाँ पर 3 स्टार मिलते हैं, तो यहाँ पर हमने 3 मिस्टेक्स कर चुके हैं तो एक भी स्टार नहीं मिला है। ट्राई अगेन का ऑप्शन मिला है, तो हम यहाँ पर ट्राई अगेन करेंगे इसको, और इस एक्सरसाइज को दोबारा करेंगे। अगर आपको ये गेम मोड पसंद नहीं आता तो आप यहाँ से बंद भी कर सकते हैं, पर मैं ऑन रखूँगा इसे। तो चलिए यहाँ पर हम देखेंगे इसको दोबारा। अब यहाँ पर हम देखेंगे तो हमारी क्या है कि 3 स्टार्स मिल चुके हैं हमको इस एक्सरसाइज में, और यहाँ पर हमने 0 मिस्टेक्स की है। और इस एक्सरसाइज को जो किया हमने तो 45 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड से यहाँ पर हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर 3 स्टार के साथ फिनिश हो चुकी है। तो अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, इसे ट्राई अगेन भी कर सकते हैं या नेक्स्ट। तो यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे तो नेक्स्ट एक्सरसाइज आ जाएंगी फर्स्ट लेसन की हमारी। तो ये यहाँ पर हम इस एक्सरसाइज को करेंगे। ओके, तो यहाँ पर इस तरह से है। अब जब आप स्टार्ट में अगर कहीं इंस्टीट्यूट पे टाइपिंग सीखते हैं तो वहाँ पर किस तरह से लेसन्स मिलते हैं आपको, ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ स्पेस आपका फर्स्ट लेसन होता है। पर यहाँ पर डिज़ाइन अलग किया गया है कि यहाँ पर जो लोग आते हैं टाइपिंग टेस्ट देने के लिए आते हैं या अपनी स्पीड इम्प्रूव करने के लिए, तो उनके हिसाब से यहाँ पर ये अल्फ़ाबेट्स को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है, जिससे आपकी टाइपिंग स्पीड बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाती है। बहुत जल्दी टाइम में आपको, कम समय में आपको रिज़ल्ट मिल जाता है। तो यहाँ पर हम ये एक्सरसाइज करेंगे और इसके बाद सिर्फ हम देख लेंगे किस तरह से यहाँ पर दिए गए हैं एक्सरसाइजेस। अब यहाँ पर हमने एक मिस्टेक कर दिया है इसमें, तो हमें 3 स्टार के बजाय 1 स्टार 2 स्टार मिला है। और यहाँ पर भी हम नेक्स्ट कर सकते हैं यार, ट्राई अगेन। बट हम यहाँ पर अब ऊपर जाएंगे सेटिंग में, और यहाँ पर हम वो करेंगे कि हमारा बाकी के लेसन्स हम देख लेंगे इसमें किस तरह से दिए गए हैं। इस तरह से यहाँ पर हमारे को दूसरा चैप्टर है इंडेक्स फिंगर, मिडल फिंगर, और इसी तरह से सारे आपके अल्फ़ाबेट हैं यहाँ पर। नंबर यूजिंग शिफ्ट की, इस वेबसाइट की क्या बीमारी है कि ये जल्दी जल्दी यहाँ से कट हो जाता है। इस तरह से आपके 15 लेसन्स हैं, और इस तरह से हर लेसन की आपको अलग अलग एक्सरसाइजेस मिलती रहती है। यहाँ पर हम देखेंगे इंडेक्स फिंगर का यहाँ पर यूज़ करके, तो इस तरह से यहाँ पर दिया गया। और इसके भी इस तरह से यहाँ पर एक्सरसाइजेस हैं, 19 एक्सरसाइजेस। तो अब हम यहाँ पर इस एक्सरसाइज को कर लेंगे। तो यहाँ पर क्या है, हमारा GH है, जी।
यहाँ पर फिर हमसे 3 मिस्टेक्स हो चुकी है, पर स्पीड थी हमारी 40 वर्ड पर मिनट। तो यहाँ पर ट्राई अगेन करेंगे दोबारा हम। और यहाँ पर ये तो अभी हम जो देख रहे हैं एकदम बेसिक देख रहे हैं स्टार्टिंग। आगे इसमें क्या होता है, आपकी बड़े बड़े सेंटेंस मिलते हैं आपको, आगे नंबर्स होते हैं और सिंबल्स। इसी तरह से बिल्कुल कंप्लीट कीबोर्ड को कवर किया गया है, जिससे कि आपकी स्पीड एकदम अच्छे से इम्प्रूव हो जाएंगी। और अगर आप इसमें हम आगे देखेंगे, डायरेक्ट हम टाइपिंग टेस्ट ही देखेंगे कि किस तरह से टाइपिंग टेस्ट होते हैं। बहुत ही अच्छे से डिज़ाइन किया गया है इस वेबसाइट को। यहाँ पर हम चलिए इसे एक्सरसाइज को पहले कंप्लीट करते हैं 3 स्टार में। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमसे एक मिस्टेक तो हो ही चुकी है, इसमें 2 मिस्टेक्स हो चुके हैं, पर 2 स्टार है। तो चलिए यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो हम लगाते हैं अब नंबर्स में किस तरह से है मिलेगा हमें। तो नंबर्स में भी इस तरह से सभी नंबर्स को यहाँ पर कवर किया जाता है। तो यहाँ पर हम जो एक्सरसाइज लगाए हैं डायरेक्ट, तो यहाँ पर आ चुकी है 7 8 की प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर हमें मिली है ये। तो हम इसको देखेंगे। आमतौर पे किस तरह से होता है, हमें अल्फ़ाबेट्स तो बहुत अच्छे से हम कर लेते हैं, पर नंबर्स या डिजिट्स आते हैं, सिंबल्स आते हैं, डिजिट्स आते हैं, तो वहाँ पर हमारी स्पीड थोड़ी कम हो जाती है, बिकॉज़ कि हमारी वो प्रैक्टिस उतनी अच्छी नहीं होती है वहाँ पर। वो थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है हमें स्पीड में से उधर कवर करने के लिए। बट मगर आप इस तरह से इसे प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से आप यहाँ पर स्पीड के अंदर ये कवर कर सकेंगे आप कि फिर आपको किस तरह का भी मैटर आए और किसी भी ऑन एग्ज़ाम का हो, आप पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उसमें आप बहुत अच्छे मार्क्स लेकर पास हो सकते हैं। तो चलिए इस एक्सरसाइज को हम करते हैं कंप्लीट फटाफट। यहाँ पर ये हो चुकी है कंप्लीट। अब हम देखेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज, और इसके बाद हम देखेंगे डायरेक्ट हमारा एक टाइपिंग टेस्ट लेकर। यहाँ पर इस तरह से बहुत सारे डिफ़िकल्ट वर्ड्स भी होते हैं कुछ और कुछ होते हैं हमारे सिंपल हमें प्रैक्टिस करने के लिए, जिस तरह की हमारी स्ट्रांग हो सके एकदम बेस्ट टाइपिंग की। और इसी तरह से सेंटेंसेस है यहाँ पर, कॉमन कॉम्बिनेशन। यहाँ पर हम सेंटेंस में जाकर देखेंगे चैप्टर नंबर लेसन नंबर 15 में कि किस तरह से यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए हम यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर 36 हमारी वो थी स्पीड। नेक्स्ट हम देख लेंगे सेकेंड लाइन है हमारी। यहाँ पर भी हमसे एक मिस्टेक हो चुकी है इसमें, बट हमारी स्पीड थी 45 वर्ड्स पर मिनट। तो चलिए एक और यहाँ पर हम सेंटेंस देख लेंगे इसी तरह से। टोटल यहाँ पर आपको 16 एक्सरसाइजेस मिलेंगे। यहाँ से आप
रिस्टार्ट भी कर सकते हैं एक्सरसाइज को, या आपका टाइम वेस्ट हो चुका है या पहले ही आपकी ज़्यादा मिस्टेक्स हो चुके हैं तो आप वहाँ पर रीस्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर ये देंगे टेस्ट। यहाँ पर भी एक मिस्टेक होने की वजह से 1 स्टार ही मिला है हमें। तो अब चलिए हम यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन देखेंगे, इसमें क्या है हमारा सेटिंग्स में से। यहाँ से आप लेसन्स और एक्सरसाइजेस चेंज कर सकते हैं, और यहाँ से आप कीबोर्ड को भी वो कर सकते हैं, शो, टिक मार्क, अनशो। तो इसी तरह से अब हम जाएंगे डायरेक्ट हमारे टाइपिंग टेस्ट की तरफ। यहाँ पर हम अभी तक टाइपिंग टूर में थे और यहाँ पर हम जाएंगे अब टाइपिंग टेस्ट में। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक अ टाइपिंग टेस्ट, फ्री टाइपिंग टेस्ट। तो अब देखेंगे हम यहाँ पर किस तरह से इस टाइपिंग टेस्ट को दे पाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पर हमने जो टाइपिंग टेस्ट दिया तो यहाँ पर मेरी स्पीड थी 49.8% एंड एक्यूरेसी थी हमारी यहाँ पर 97.3। तो यहाँ पर थोड़ी सी स्पीड और होती तो यहाँ नीचे लिखा आ रहा है ट्राई टू टाइप जस्ट वन वर्ड पर मिनट फास्टर टू गेट यूर गोल्ड टाइपिंग सर्टिफिकेट। तो यहाँ पर हमने ऐसे ही बस एक टाइपिंग टेस्ट दे दिया था। बहुत दिन के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ और इस टाइम बज रहे हैं फ्रेंड्स 12:20 हो रहे हैं। बहुत दिनों से चाह रहा था कि वीडियो बनाऊँ पर हो नहीं पा रहा था, इसलिए मैं आज रात में ही बैठ चुका हूँ वीडियो बनाने के लिए। और यहाँ पर इस तरह से आपके फ्रेंड्स जो होते हैं वो भी यहाँ पर आपको शो होंगे जिन्होंने कनेक्ट किया होगा फेसबुक से। अगर आप और टेस्ट देना चाहते हैं तो यहाँ पर ट्राई वंस अगेन कर सकते हैं इस तरह से। तो चलिए हम यहाँ पर हाई स्कोर पे एक बार नज़र डालते हैं इससे यहाँ पर। तो ये एक मेरा फ्रेंड है और उसके अलावा कोई फ्रेंड मेरा यहाँ पर कनेक्ट नहीं है, वो बेचारे का बहुत कम स्कोर है। और यहाँ पर जो टुडे दिस मंथ ऑल टाइम यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये यहाँ पर है। तो कमाल की स्पीड है, किस तरह इतना टाइप करते होंगे फास्ट पता नहीं। कि भाई इनकी स्पीड गज़ब की होती है, 144 वर्ड्स पर मिनट किस तरह से करते हैं भाई।
और यहाँ पर हमारा इस लिस्ट में नंबर आता है 309 नंबर पर, जो कि मैंने बहुत दिन से यहाँ पर टाइपिंग भी नहीं की है। और इसी तरह से आई होप ये वीडियो मैं जो बनाना चाहता था कि जिस तरह से आप इसकी हेल्प लेकर आप अपनी टाइपिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं, और साथ ही साथ आपकी मिस्टेक्स गलतियाँ कम हो जाएंगी, और आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स के लिए आपके अंदर डर नहीं रहेगा टाइपिंग टेस्ट को लेकर। इस वेबसाइट पे आप मन लगा के प्रैक्टिस कीजिए, आपकी स्पीड बहुत अच्छे से इम्प्रूव हो जाएंगी, और जो प्लस पॉइंट है आपका एक्यूरेसी आपकी बढ़ जाएंगी। बस बाकी का तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, और आपका मन जब चाहे जब आप यहाँ पर आ सकते हैं थोड़ी देर के लिए, और टाइपिंग टेस्ट ऑनलाइन देकर अपनी स्पीड को चेक कर सकते हैं। यहाँ पर अच्छे अच्छे मैटर्स मिलते हैं आपको, किसी भी तरह से आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएंगी, और स्पीड भी आपको पता चल जाएगा कि आप किस स्पीड से करते हैं टाइपिंग। और अब यहाँ पर ये वीडियो होती है हमारी समाप्त। इसी तरह से कुछ टाइपिंग टेस्ट के वीडियोस अपलोड करूँगा मैं बाद में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए।